हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर सागर आज आपको फिर एक नए रोग की जानकारी देंगे। दोस्तों, उस रोग का नाम है रात के समय सोते समय ये बच्चे या बड़े बूढ़े दांतों को खिटखिटाते हैं, फूट कड़कड़ की आवाज़ करते हैं। ये क्या है, क्यों कारण से होता है, ये समझाएंगे। तो दोस्तों, ये दांत खिटखिटाने के कारण नंबर 1 चिंता करना या तनाव, नंबर 2 धूम्रपान करना, नंबर 3 शराब पीना, नंबर 4 पेट के कीड़े, नंबर 5 अपच। दोस्तों, ये तो हैं इसके कारण जो लोग दांत किड़किड़ाते हैं या दांत बजाते हैं, इन कारणों से ये दांत किड़किड़ाना होता है। लक्षण क्या है दोस्तों? रात के समय दांतों में मिचमिच आते हैं और किड़किड़ाते, उसके कारण दांत घिस जाते हैं, और अगर बाई चांस किसी की उंगली वगैरह लग जाती है तो उसे चबा भी जाते हैं। तो दोस्तों, ये इनके लक्षण हैं। आइए उपचार क्या हैं। दोस्तों, उपचार में नंबर 1 शराब का सेवन रात को यानी शाम को बिल्कुल भी ना करें, शराब तो पिए ही नहीं। नंबर 2 चाय कॉफ़ी कम पिए। नंबर 3 धूम्रपान का सेवन बिल्कुल ना करें, जैसे बीड़ी, सिगरेट, हुक्का आदि। नंबर 4 माउथ गार्ड लगाकर सोएं। दोस्तों, माउथ गार्ड ये डॉक्टर की सलाह के अनुसार लें। माउथ गार्ड आता है, वैसे ही माउथ गार्ड लगाकर सोएं। जब माउथ गार्ड लगाकर सोएंगे तो इसके कारण दांत नहीं किड़किड़ाएंगे। अगला नंबर है दोस्तों, अगर पेट में कीड़े हैं, जिस बच्चे के पेट में कीड़े हैं या बड़े के कीड़े हैं, बड़े तो शराब का सेवन करते हैं, उनके कारण खिटखिटाते हैं, या पेट में कीड़े हो सकते हैं, उसके कारण भी दांत खिटखिटाते हैं। लेकिन जो 5 साल तक के या 6-10 साल तक के बच्चे होते हैं जो शराब नहीं पीते हैं, उनके पेट में अवश्य पेट के कीड़े होते हैं या अपच होती है। तो दोस्तों, पेट के कीड़ों की एक गोली एक गोली रात को सोते वक्त, जब सब खाना खा लें, जब सोने को जाएं, एक गोली मीठे दूध के साथ लें। 3 दिन तक खाएं, पेट के कीड़े अवश्य मर जाएंगे। दोस्तों, ये तो अंग्रेजी दवा है, और अगर जिसके पेट के कीड़े हैं तो उसके लिए है एक देसी टमाटर में सादा नमक लगाकर कच्चा खाने से 4-5 दिन खा लें। कच्चा खाने से पेट के कीड़े अवश्य मर जाएंगे। तो ये पेट के कीड़ों की है। और दोस्तों, कभी कभार लोग जो है पेट के कीड़ों ये दांत किड़किड़ाते हैं, वो मिनरल या विटामिन की कमी के कारण भी दांत किड़किड़ाते हैं। तो दोस्तों, जो बच्चे कमज़ोर हैं उनके लिए मल्टीविटामिन सिरप अवश्य दें। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। दोस्तों, आपसे अंत में मेरी ये रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद। ओके।